क्या परेशानी था आपको? खांसी 2 साल से खांसी रहा। अच्छा। अभी दवाई आपका पास खा रहे, ठीक है। अच्छा। अभी थोड़ा बहुत ठीक है। खांसी जब होता था तो क्या हो जाता था उसके साथ? पेशाब हो जाता रहा, बहुत पेशाब हो जाता रहा, नींद नहीं लगता रहा, अच्छा। जैसा लगता रहा। अच्छा। और जो भारी भारी लगता था वो सब अभी? अभी उतना नहीं है, भारी आगे लगता रहा। अच्छा। अभी पहले से कितना ठीक है? बहुत ठीक है, बहुत शरीर हल्का लगता है। ठीक ठीक।